इस भूखे हॉर्नबिल ने भरपेट नाश्ता करने की शानदार तरकीब ढूंढ निकाली है, लेकिन ये अकेला कुछ नहीं कर पाएगा। ये है बौने नेवलों का एक परिवार। हॉर्नबिल जाने के लिए तैयार है, लेकिन इन्हें कोई जल्दी नहीं है। इसे तब तक इंतजार करना पड़ेगा जब तक नेवले तैयार नहीं हो जाते। ये तब तक कहीं नहीं जाएंगे जब तक इन्हें सिग्नल नहीं मिल जाता। आखिरकार वो निकल गए और इनके ठीक पीछे है भूखा हॉर्नबिल। तेजी से भागने वाले ये नेवले घास में छिपे कीड़ों को ढूंढ लेते हैं और जो उनसे बच जाते हैं ये उन्हें उठा लेता है, जिससे इसे खाना ढूंढने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती। और नेवलों को तो कोई ऐतराज है ही नहीं। मिल बांट कर खाने में सबका फायदा है, खास तौर पर तब जब इलाके में सूखा पड़ा हो और छुपने की कोई जगह ना हो। हॉर्नबिल निगरानी का काम करता है।